केबे काहाकू छोट भावन्तु नाही, कारण 5 टंकार पेन भी 5 कोटी टंकार चेक रे सिग्नेचर करने साहाय्य करिଥାଏ। जय जगन्नाथ बंधु माने यही पेज को लाइक सब्सक्राइब कमेंट करंतु बहु मात्रा रे। जय जगन्नाथ। केबे काहाकू छोट भावन्तु नाही, कारण 5 टंकार पेन भी 5 कोटी टंकार चेक रे सिग्नेचर करने साहाय्य करिଥାଏ। जय जगन्नाथ बंधु माने यही पेज को लाइक सब्सक्राइब कमेंट करंतु बहु मात्रा रे। जय जगन्नाथ।